रात के 12 बजे किसी पेड़ के नीचे कुछ ऐसा झूलता हुआ दिख जाए, जितना जल्दी हो सके वहाँ से भाग जाओ। क्यों भाई, आखिर वहाँ से क्यों भागना है? जल्दी बताओ ना, मुझे बहुत ज्यादा डर लग रहा है। बताता हूँ, उससे पहले आप लोग मेरी प्यारी सी कैट को देखो, ये कितनी ज्यादा प्यारी लग रही है ना। अगर आपको भी लग रही है तो वीडियो को लाइक करके साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अब इस बेचारे डॉग को देखो, इसके खुद के मालिक ने इसे घर से बाहर निकाल दिया। दरअसल इसका एक पैर काम नहीं कर रहा था, इसीलिए इसके मालिक ने अपने घर में इसे नहीं रखा। अगर आपके अंदर थोड़ा सा भी इंसानियत बचा हुआ है तो इस वीडियो को शेयर करें ताकि कोई इसे अडॉप्ट कर ले। वह लड़का जैसे उसके पास